الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال ما خطبكن إذ راودتن يوسف عن نفسه قال ما خطبكن بادشاہ نے کہا ما خطبكن کیا ہے تمہارا کہنا کیا ہے تمہارا خطاب کن یہ جمع مونس حاضر کی ضمیر ہے تو یہ عورتوں کو خطاب ہے وہ سب عورتیں جن کو زلیخا نے بلایا تھا گھر میں دعوت پر اور جنہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھ کر اپنے ہاتھ زخمی کر لیے تھے حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں جب بادشاہ نے کہا کہ ان کو میرے پاس لے آؤ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اس وقت تک نہیں آؤں گا جب تک ان عورتوں کا معاملہ واضح نہ ہو جنہوں نے اپنے ہاتھ کاٹ ڈالے تھے تو اب بادشاہ نے سب کو بلایا اپنے پاس اپنے دربار میں اور معاملے کی تحقیق کی اب گویا کہ پہلی دفعہ معاملے کی تحقیق ہو رہی ہے اتنے سال گزرنے کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام نے بے گناہی میں اتنی سزا بھگتی تو بادشاہ کہتا ہے بادشاہ نے کہا ما خطبکن کیا ہے تمہارا خطاب تم کیا کہتی ہو تم عورتیں اذ راوتن جب تم سب نے پھسلانے کی کوشش کی یوسف یوسف کو علیہ السلام عن نفسی ہی ان کے نفس کے بارے میں تو اسے پتہ لگتا ہے کہ زلیخا کے علاوہ یہ عورتیں بھی کوئی پاک صاف نہیں تھیں یہ عورتیں بھی اس مکر و فریب میں شامل تھیں اسی لیے پیچھے بھی حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ جاؤ جا کر اپنے مالک سے کہو اپنے بادشاہ سے کہو کہ وہ ان عورتوں کے سے سوال کرے اس سے سوال کرو کہ ان عورتوں کا کیا معاملہ ہے جنہوں نے اپنے ہاتھ کاٹ ڈالے تھے تو صرف زلیخا کا معاملہ نہیں ہے وہ عورتیں بھی ساتھ شامل ہیں اور پھر فرمایا تھا حضرت یوسف علیہ السلام نے ان ربی بھی کہی دہن علیم بے شک میرا رب ان کی چال کو ان کے مکر کو جاننے والا ہے حضرت یوسف علیہ السلام کو جیل بھیجنے کے اندر یا وہ کئی معاملات میں شریک تھیں تو بادشاہ نے پوچھا ان عورتوں سے تمہارا کیا معاملہ ہے تم کیا کہتی ہو تمہارا کیا خطاب ہے جب تم نے پھسلانے کی کوشش کی یوسف علیہ السلام کو عن نفسی ہی ان کے نفس کے بارے میں قلنا حاشا للہ ما علمنا علیہ من سوء ان سب نے کہا اللہ کی پناہ نہیں ہم نے جانا اس کے اوپر من سو کوئی برائی اب اتنے سال گزر گئے اور ان عورتوں کے سامنے پہلے بھی جو انہوں نے سنا تھا حضرت یوسف کی تو پاک دامنی سنی تھی اور زلیخا کے بارے میں سنا تھا کہ اس نے پھسلانے کی کوشش کی ہے اور پھر وہ جو دعوت والا واقعہ تھا اس واقعے میں بھی حضرت یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی واضح تھی لیکن وہ عورتیں زلیخا کے ساتھ مل گئیں لیکن اب اتنے سالوں کے بعد ان عورتوں نے حق کا اعلان کیا حق کا اظہار کیا اور انہوں نے کہا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے حوالے سے ہمیں کسی بری بات کا پتہ نہیں ہے ہم نے حضرت یوسف علیہ السلام سے کوئی برائی نہیں جانی وہ بالکل پاک دامن ہیں بالکل معصوم ہیں قالت امراۃ العزیز الان کہا عزیز مصر کی بیوی نے زلیخا یا رعیل جو بھی اس کا نام تھا اس نے کہا الان اب حس حصل حق واضح ہو چکا ہے حق انا راوتہ عن نفسہ میں نے ہی پھسلانے کی کوشش کی تھی اس کو اس کے نفس کے بارے میں وَإِنَّهُ لَمِنَ الصَّادِقِينَ اور بے شک وہ البتہ سچوں میں سے ہیں اب اتنے سال گزرنے کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام کی مظلومیت کے بعد ناحق جیل میں سزا بھگتنے کے بعد اب یا اس کو ترس آ گیا عزیز مصر کی بیوی کو یا صورتحال پہلے ہی واضح ہو چکی ہے عورتوں نے کہہ دیا ہے کہ اس سارے معاملے میں یوسف علیہ السلام کا قصور کوئی نہیں ہے
तो बहरहाल इतने साल गुजरने के बाद कोई बंदा हक पर हो तो उससे हमदर्दी होती है, मुखालिफिन को भी हमदर्दी हो जाती है। तो अज़ीज़े मिस्र की बीवी कहने लगी, अब तो हक वाज़े हो गया है, मैं ही कसूरवार थी, पहली मर्तबा भी, दूसरी मर्तबा भी, हर मर्तबा मैंने ही फिसलाने की कोशिश की यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को उनके नफ्स के बारे में। वइन्नहु लमिनस्सादिकीन, और बेशक वो अलबत्त सच्चों में से हैं। ये बादशाह अज़ीज़े मिस्र नहीं, अज़ीज़े मिस्र नहीं था, अज़ीज़े मिस्र इसका वज़ीर था। ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين، ये इसलिए है ताकि वो जान ले कि बेशक मैंने नहीं खयानत की उसकी, بالغيب उसके अदम मौजूदगी में। وأن الله لا يهدي كيد الخائنين، और बेशक अल्लाह ताला नहीं हदायत देता खयानत करने वालों की चाल को, उनकी चाल कभी भी नतीजा खेज नहीं होती। वमा उबर्री नफ्सी, और नहीं मैं बरी करती अपने आप को। इन्ना नफ्स लअम्मारतुम बिस्सूई, बेशक नफ्स अलबत्ता बहुत हुक्म देने वाला है बुराई का। इल्ला मा रहीम रब्बी, मगर जिस पर मेरा रब रहम करे। इन्ना रब्बी गफूरुर रहीम, बेशक मेरा रब बहुत बख्शने वाला, बहुत रहम करने वाला है। अब महसूस ये होता है सियाक व सबाक को देखते हुए कि ये दोनों आयात जो आयत नंबर 52 और 53 है, ये अज़ीज़े मिस्र की बीवी का कौल है। अदर यूसुफ़ अलैहिस्सलाम तो वहाँ थे नहीं अभी, वो तो जेल में थे, और उन्होंने कहा था मैं तो जेल से बाहर तब आऊँगा जब ये मामला वाज़े होगा। और अगली आयात से भी पता लगता है, ये आयत नंबर 54 जो अगली आयत है, इस सारे वाक़या के बाद बादशाह कहता है कि यूसुफ़ को लेके आओ। वक़ाल अल-मलिक तूनी बिही, आयत नंबर 54 में अब बादशाह दोबारा इसरार के साथ आता है, यूसुफ़ को बुलाता है, क्योंकि अब वो मामले की तहकीक भी कर चुका है। तो आयत नंबर 54 में जब बादशाह दोबारा बुला रहा है, और ये आयत नंबर 52 और 53, तो सियाक व सबाक का तकाजा ये है कि ये अज़ीज़े मिस्र की बीवी का कौल है। और वैसे भी जो आयत नंबर 51 का आखिरी हिस्सा है वो अज़ीज़े मिस्र की बीवी का कौल है। अल्लाह ताला फरमाते हैं क़ालत इमरातुल अज़ीज़ अल-आन, अज़ीज़े मिस्र की बीवी ने कहा अब हक वाज़े हो गया है। तो ये उसकी बात जारी है। तो आयत नंबर 52 में और 53 में भी उसी का कौल जारी है। तो बहुत सारे मुफस्सिरीन की ये राय है कि ये आयत नंबर 52 और 53 ये अज़ीज़े मिस्र की बीवी का कौल है। बाद मुफस्सिरीन की राय ये है कि ये हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की बात है, जो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने बाद में आकर कही, कुछ तकदीम व तखीर है कलाम के अंदर। जी ये तो मुसलमान इस वजह से इस तरह का अल्फाज़, देखिए मुसलमान ना हो तो यानी शिर्क और खुराफात मौजूद हों, लेकिन अल्लाह पर ईमान तो होता है, और एक बुरे से बुरे शख्स को भी जो है वो तौबा इस्तिग़फ़ार की बात करता है। और फिर यहाँ तो ये भी है कि ये तो एक लिहाज से तौबा वाली सूरत हाल है ना। ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب، ये इसलिए है कि वो जान ले, अगर ये अज़ीज़े मिस्र की बीवी का कौल है तो ليعلم से मुराद उसका शोहर है। असल में उसके शोहर के सामने पहले भी इसकी खराबी वाज़े हुई, और उसने कहा कि तुम अपने रब से माफ़ी मांगो, तुम ख़ताकार हो, और हज़रत यूसुफ़ से कहा कि इस मामले को आप इसे राज करें। तो अब दोबारा ये मामलात हुए तो फिर दोबारा मशकूक ठहरी अपने शौहर की नज़रों के सामने। तो वो कहने लगी मैं अब इसलिए हक का इजहार, हज़रत यूसुफ़ भी चाहते हैं मामला वाज़े हो, और ये औरतें भी कह रही हैं, और मैं भी वाज़े करती हूँ कि मैं ही ख़राब थी, मेरी ही ख़राबी थी, लेकिन मेरी ख़राबी तो उसका नतीजा जो है वो इस हद तक नहीं निकला कि जो है वो बेहयाई हो गई और ख़यानत हो गई, नहीं, मामला यहाँ तक नहीं पहुँचा हज़रत यूसुफ़ की वजह से। जिस तो ये इसलिए है कि वो जान ले मेरा शोहर कि मैंने उसकी उसके अदम मौजूदगी में ख़यानत नहीं की। वअन्नल्लाह ला यहदी कैदल ख़ाइनीन, और अल्लाह ताला नहीं
हिदायत देता ख़यानत करने वालों की चाल को भी। जो कहते हैं कि ये हज़रत यूसुफ़ का कौल है, तो वो कहते हैं कि हज़रत यूसुफ़ कहते हैं कि ये मैंने ये जो कहा है कि मैं जेल से बाहर नहीं आऊँगा जब तक कि हक वाज़े ना हो जाए, और जब हक वाज़े हो गया पिछली आयत में, हज़रत यूसुफ़ कहते हैं कि ये मैंने इसलिए करवाया है ताकि अज़ीज़ मिस्र जो मेरा मोहसिन है कि जिसने मुझे अच्छे अंदाज से अपने घर में रखा, तो उसको पता लगे कि मैंने उसके अदम मौजूदगी में उसकी ख़यानत नहीं की। तो बहरहाल दोनों तफसीरें मौजूद हैं, वल्लाहु आलम। वमा उबर्री नफ्सी, और मैं अपने नफ्स को बरी नहीं करती। अगर ज़ुलैखा का कौल है जिसना सियाक़ो सबाक का और बहुत सारे मुफस्सिरीन का कहना है, तो फिर पिछली आयत में ज़ुलैखा कहती है कि यानी ख़यानत नहीं हुई और उसके अदम मौजूदगी में मैंने ख़यानत नहीं की, लेकिन मैं अपने नफ्स को बरी भी नहीं करती। मेरे नफ्स ने मुझे बहकाया और मेरा नफ्स मुझे गलत तरफ लेके गया, और उसकी वजह क्या है? इन्ना नफ्स ला अम्मारतुम बिस्सू, बेशक नफ्स अलबत्त बहुत हुक्म देने वाला है। ला अम्मारतुम, इन्ना बेशक अन्नफ्स नफ्स, ला अम्मारतुम लाम जोर पैदा करने के लिए इबारत में, और अम्मारा अम्मारा ये अमर से है, अमर अमर हुक्म हुक्म देना, तो आमिरुन हुक्म देने वाला, और अम्मारा तो इसमें मुबालगा है बहुत ज़्यादा। जैसे फ़ाल वज़न है, फ़ाल वज़न मुबालगे का होता है। जैसे एक होता है काजिब झूठा और एक कज़ाब बहुत झूठा, इसी तरह मसलन अल्लाह ताला के बारे में गाफिरी ज़म गुनाहों को माफ़ करने वाला, और गफ्फार बहुत माफ़ करने वाला। तो एक होता है आमिर हुक्म देने वाला, और अम्मार बहुत हुक्म देने वाला, और चूँकि नफ्स मोनस है तो ला अम्मारतुन ये मोनस का सीगा चौथा सीगा होगा, वाहिद मोनस का, वाहिद मोनस का जी जी उसकी वजाहत करता हूँ अभी। बेशक नफ्स अलबत्त बहुत हुक्म देने वाला है बुराई का, तो नफ्स तो बुराई का हुक्म देता ही है, मेरे नफ्स ने भी मुझे बुराई पर उभारा, मैं अपने नफ्स को बरी उज़िम्मा करार नहीं देती, मेरे नफ्स ने तो मुझे उभारा। और इस नफ्स के बुराई के हुक्म से और इस नफ्स के वसवसों से कौन बचता है? इल्ला मा रहिम रब्बी, मगर जिस पर मेरा रब रहम करे। इन्ना रब्बी गफूर रहीम, बेशक मेरा रब अलबत्त बहुत बख्शने वाला बहुत रहम करने वाला है। तो जिनके मुताबिक ये ज़ुलैखा का कौल है उसके मुताबिक ये तफसीर बनती है, और जिनके मुताबिक ये सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का कौल है तो वो यानी अगर यूसुफ़ कहते हैं मैं अपने नफ्स को बरी नहीं करता, मेरे नफ्स में ख्याल नहीं आया, बुरे वसवसे नहीं आए मेरे नफ्स में भी। देखिए दिल में तो बात ऐसी आ सकती है, और नफ्स तो बुराई की तरफ माइल करता है, मगर जिस पर अल्लाह ने रहम जिस पर अल्लाह रहम करे, अल्लाह ने मुझ पर रहम करके अल्लाह ने मुझे बचा लिया। जैसे पीछे हमने पढ़ा वो जो दरवाज़े बंद किए ज़ुलैखा ने, और वहाँ भी वलक़द हम्मत भी ही ज़ुलैखा ने बुराई का इरादा किया, वह हम भी हा लौला अर्रा बुरहान रब्बी, तो यूसुफ़ भी इरादा करते अगर वो अपने रब की तरफ से बुरहान ना देख लेते। कदालिक लिनसरिफ़ अन्हु सुअ वल्फ़हशा, ये इसलिए ताकि हम उनसे बुराई को और बेहयाई को दूर कर दें। इन्नहु मिन इबादिना अल-मुख़लसीन, बेशक वो हमारे चुने हुए बंदे थे। तो बहरहाल बाज़ मुफस्सिरीन की राय ये है कि ये हज़रत यूसुफ़ का कौल है, बाज़ की राय ये है कि ये ज़ुलैखा का कौल है। बहरहाल इससे पता लगता है कि नफ्स भी वसवसा डालता है, यानी एक तो शैतान लगा हुआ हमारे साथ वसवसा डालने के लिए, अल्लाह की तरफ से एक आजमाइश है, ये दुनिया आजमाइश का घर है। तो आजमाइश की सूरत ये है कि नफ्स बहकाता है और शैतान बहकाता है, नफ्स भी बहकाता है। इंसान को शैतान से भी पनाह मांगनी चाहिए, और शैतान के बहकाने से और वसवसे से भी बचना है, और अपने नफ्स के वसवसे से भी बचना है। क्योंकि नफ्स तीन तरह के होते हैं, कुरान करीम का मुतालिया करें तो एक नफ्स जिसको नफ्स अम्मारा, ये ला अम्मारा तुम बिस्सू इसी से निकला है नफ्स अम्मारा, एक नफ्स है जो बुराई का हुक्म देता है, और एक नफ्स है जिसको नफ्स लवामा कहते हैं। अल्लाह ने सूरह क़यामा में उसकी कसम खाई है, ला उक्सिमु बियौमिल क़यामा वला उक्सिमु बिन्नफ्सिल लवामा अयहसब अल-इंसान वलम यजमा अज़ामा। तो नफ्स लवामा वो है, वो नफ्स जो मुलामत करता है, जो कचोके लगाता है,
जो जब इंसान से कोई कमी कोताही हो जाए तो वो नफ्स ज़मीर इंसान को चैन नहीं लेने देता, तो वो इंसान को उभारता है कि तुमने गलत किया है, तुम्हें अपनी गलती को सही करना है, ये अल्लाह की तरफ से मदद होती है। और एक नफ्स नफ्स मुतमईन्ना, या अय्यतुह नफ्स मुतमईन्ना इरजिई इला रब्बिक राज़ियतन मर्ज़िया, सूरह फजर में। तो नफ्स अम्मारा भी इंसान के अंदर है, तो इंसान को जिस तरह शैतान से बचना है इस तरह अपने नफ्स के वसवसों से भी बचना है। अल्लाह ने यानी आजमाइश है, अल्लाह ने कई तरह की आजमाइश रखी है। देखिए जिस तरह अल्लाह ताला ने इंसान की मदद की है कि अल्लाह ने एक तो इंसान की फितरत सलीम बनाई है, इंसान फितरत सलीमा पर पैदा होता है, तौहीद पर पैदा होता है। इंसान की फितरत ये है कि इंसान को फितरी तौर पे अच्छी बातें अच्छी लगती हैं जो अल्लाह का इंसान से तकाजा है। ये फितरत इंसान की बाज़ दफ़ा अपने मुआशरे और माहौल की वजह से मसख होती है, वरना अल्लाह ने इंसान की फितरत अच्छी बनाई है। और अल्लाह ने इंसान की फितरत की मिसाल सूरह नूर में आयत नूर से दी है, अल्लाह नूर समावाती वल अर्द मसल नूर ही के मिश्कातिन फीहा मिसबाह अल मिसबाह फी ज़ुजाजा। तो वो इंसान की फितरत की मिसाल है। इंसान की फितरत अल्लाह ने ऐसी बनाई है कि अगर एक इंसान माहौल से मुतासिर ना हो तो करीब है कि इंसान खुद बखुद हक को पहचान ले। तो अल्फाज ये हैं कि यकादु ज़ैतुहा युज़ीउ वलौ लम तमसस्हु नार, वो अल्लाह ताला ने मिसाल पेश की है दरख्त की, जैतून के दरख्त की, और फरमाया कि उसका तेल इतना खालिस है कि करीब है कि वो दिया सलाई दिखाए बगैर ही वो तेल आग पकड़ ले। तो करीब है का लफ्ज़ इस्तेमाल किए, यानी इंसान की फितरत अल्लाह ने बड़ी बेहतरीन बनाई है अगर माहौल से परा गंदा ना हो, लेकिन अल्लाह ने जितनी भी अल्लाह ने उसको ऐसा रखा है कि वो मुकम्मल हक को नहीं पा सकती, करीब है कि वो आग रोशन हो जाए, करीब है, हो नहीं सकती। फितरत अल्लाह ने ऐसी बनाई है, इंसान की अच्छी फितरत बनाई है, इंसान के नेकी करने को दिल करता है अगर वो माहौल से पराग गंदा ना हो, माँ बाप की तरबियत वो गलत माहौल के अंदर पले पड़े नहीं। फिर अल्लाह ताला ने देखिए इंसान की क्या मदद की, अल्लाह ताला ने इंसान पर हर इंसान यानी अल्लाह की तरफ से वही आती है नबियों के ज़रिए, और फिर अल्लाह ने उस वही के अंदर कितने तरीक़ों से इंसान को इंसान की रहनुमाई अल्लाह ताला करते हैं, कभी किस तरीके से कभी किस तरीके से। वलक़द सर्रफ़ना लिन्नासि फ़ी हाज़ल क़ुरआनि मिन कुल्लि मसल, और अल्लाह फरमाते हैं जब तक अल्लाह की तरफ से नबी ना आए, अल्लाह की दावत ना पहुँचे किसी इंसान तक, तो उस वक़्त तक अल्लाह अज़ाब नहीं देंगे। वमा कुन्ना मुअज़्ज़िबीन हत्ता नबअस रसूला। तो अल्लाह ने मदद की है इंसान की कि अल्लाह ने वही भी भेजी है, और वही से पहले अल्लाह ने इंसान की फितरत भी अच्छी बनाई है। इसी तरह अल्लाह ने ऐसी चीज़ें भी रखी हैं फितरत के अंदर और इस दुनिया के अंदर कि वो इंसान को बहकाने के लिए हैं। शैतान वो दुश्मन है इंसान का, अगरचे शैतान ने खुद सजदा नहीं किया आदम अलैहिस्सलाम को, ये नहीं कि वो सजदा करना चाहता था अल्लाह ने करने नहीं दिया, उसने अपनी मर्ज़ी से सजदा नहीं किया, अल्लाह की नाफरमानी की, अल्लाह ने उसको धुतकार दिया। अल्लाह की तकदीर है, अल्लाह के फ़ैसले हैं कि अब इंसानों के लिए शैतान बहुत बड़ा दुश्मन है, शैतान और शैतान के चेले चांटे, और हर वक्त इंसान को बहकाने में लगे हुए हैं। और फिर सिर्फ शैतान नहीं, इंसान का अपना नफ्स खुद, अल्लाह ने नफ्स के अंदर शहवात ख्वाहिशात रख दी हैं, और इंसान का दिल करता है कि इंसान दुनिया की रंगीनी की तरफ जाए और इंसान बुराई करे, और इंसान को चीज़ें अच्छी लगती हैं, इंसान का दिल इनकी तरफ माइल होता है। ये एक आजमाइश है, इन्ना नफ्स लअम्मारतुन बिस्सू। अब आप देखिए अल्लाह ताला ने इंसान के साथ फरिश्ते भी लगा के रखे हैं जो इंसान को अच्छी बात की दावत देते हैं, और इंसान के साथ शैतान भी लगे हुए हैं, हमजाद भी है, शैतान भी है, हर इंसान के साथ शैतान लगा हुआ है जो इंसान को बुराई की दावत देता है।
बहरहाल यानी अच्छाई के भी पूरा इंतज़ाम मौजूद है और वसवसों का और दूसरा इंतज़ाम भी मौजूद है। और अब इंसान जो है वो इस कश्मकश में इंसान किस चीज़ को इख्तियार करता है। तो अगर एक इंसान बुराई की तरफ जाता है तो अपनी मर्ज़ी से बुराई की तरफ जाता है, उसके सामने हदायत वाज़े है, अल्लाह का रास्ता वाज़े है, और फिर वो बुराई की तरफ जाता है तो उसका अपना कसूर है और फिर उसके लिए अल्लाह ने सज़ा का ज़िक्र फरमाया है। और अगर फिर वो अल्लाह से डर कर अल्लाह को राज़ी करने के लिए वो बुराई के रास्ते को छोड़ता है और अपनी मर्ज़ी से अच्छे रास्ते का ख्याल करता है तो फिर अल्लाह ने उसके लिए बहुत बड़ा इनाम रखा है। तो बहरहाल ये एक आजमाइश है और हमें इस आजमाइश को समझना है। हर इंसान आजमाइश में है। ये दुनिया अल्लाह ने आसान नहीं बनाई, ये दुनिया को अल्लाह ने ऐश करने के लिए नहीं बनाई, ये दुनिया अल्लाह ताला ने जन्नत नहीं बनाई। बाद लोग इस दुनिया को जन्नत बनाने में लगे रहते हैं कि जी ये दुनिया बस हमने जन्नत बना लेनी है, इस दुनिया की सारी मुश्किलात ख़त्म हो जाएं। ये आप ये बात याद रखिए, इस दुनिया से मसले कभी ख़त्म नहीं होंगे। एक मसला ख़त्म होगा तो दूसरा शुरू हो जाएगा, दूसरा ख़त्म होगा तीसरा शुरू हो जाएगा। और अब अगर आप ये कहें ना मसले ख़त्म हो जाएं, तो मसले एक ही सूरत में ख़त्म हो सकते हैं, अगर आपकी मौत हो जाए और आपकी मौत खैर पर हो। तो मौत से भी मसले ख़त्म नहीं होते अगर आपकी मौत अल्लाह की नाफरमानी पर हो, फिर तो तबाही ही तबाही है दुनिया और आखिरत की। लेकिन अगर आपकी मौत अच्छाई पर हो और खैर पर हो तो मसले ख़त्म हो सकते हैं, क्योंकि दुनिया आजमाइश का घर है। अल्लाह ने कभी भी किसी इंसान को अल्लाह ने इस दुनिया में आजमाइश के बगैर नहीं रखा। यानी अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम और सहाबा किराम से बढ़कर कौन हो सकता है, तो अल्लाह ने उनको भी आजमाइश के बगैर नहीं छोड़ा। सबसे ज़्यादा आजमाइश तो है ही अंबिया की और फिर जो जितना करीब है। मा कान अल्लाहु लियज़र अल-मुमिनीन अला मा अंतुम अलैहि हत्ता यमीज़ अल-खबीसा मिन अत-तय्यिब। अल्लाह मोमिनीन को उनके एक हालत पर नहीं रखते जिस पर तुम हो ऐ सहाबा, हत्ता कि अल्लाह ताला, अल्लाह क्यों आजमाइश भेजते हैं, ताकि खबीस और तय्यब अलग अलग हो जाए, खरा खोटा अलग हो जाए। एक इंसान मुँह से दावे कर लेता है तो फिर आजमाइश में पता लगता है कि वो इंसान उन दावों में किस हद तक सच्चा है। तो ये दुनिया जो है ये जन्नत नहीं बन सकती कभी भी, और इस दुनिया से मस्ते कभी ख़त्म नहीं हो सकते। जब अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि आप जिस मकसद के लिए आए हैं वो मकसद पूरा हो गया है, अल्लाह की मदद आ गई, फतह आ गई, लोग जोग दर जोग इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं, तो सहाबा किराम को जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सूरत सुनाई इज़ा जा नसरुल्लाहि वल फतह, तो सहाबा किराम बड़ा खुश हुए। तो बड़ी खुशखबरी वाली सूरत है। तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक नबी सल्लम को तो पहले ही, सैयदना अबू बकर सिद्दीक जो हैं वो रोने लगे और लोग हैरान हुए कि अल्लाह ने इतनी बशारत वाली सूरत उतारी है और ये बुज़ुर्ग रो रहे हैं। तो असल में बात ये थी कि यानी अगर फतह हो गई है, मकसद पूरा हो गया, तो दुनिया में आने का मकसद पूरा हो गया। अब ऐश तो जन्नत में होनी, जन्नत में आजमाइश नहीं होगी। दुनिया तो आजमाइश, दुनिया में तो तकलीफ़ है, इंसान मुकल्लफ है। तो दुनिया में अगर एक इंसान के कि मैं फारिगुल बाल हो जाऊँ, मैं रिटायर्ड हो जाऊँ, रिटायर्ड ज़िंदगी गुजारूँ, तो वो मौत के बाद ही है, अगर एक इंसान की मौत अच्छाई पर हो तो। बहरहाल इस चीज़ को मद्देनज़र रखना होगा। और देखिए कि जिस तरह शैतान, हम कुरान करीम में शैतान का बार बार पढ़ते हैं और हम कहते हैं जी शैतान हमारा दुश्मन है, हमें शैतान से अपने आप को बचाना है। तो मैं जिक्र कर रहा था कि जिस तरह हमें अपने आप को शैतान से बचाना है, इस तरह हमें अपने आप को अपने नफ्स से बचाना है। कुरान और हदीस का मुतालिया करें तो हमें सिखाया गया है कि हम अपने नफ्स की बुराई से अल्लाह की पनाह में आएँ। शैतान से पहले अपने नफ्स की बुराई से पनाह मांगने का हुक्म है। बहुत सी चीज़ों पर हमें हमारा नफ्स उभारता है। देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जुमा पढ़ाते थे तो उससे पहले खुतबा होता था, निकाह से पहले भी वो खुतबा पढ़ा जाता है। इसी तरह आप कोई भी तकरीर करते थे, कोई भी वाज करते थे, कोई भी सहाबा किराम से अहम बात करना चाहते हैं जिसको खुतबा हाजत कहते हैं, तो आप एक खुतबा पढ़ा करते थे, निकाह के लिए भी, जुमे के लिए भी, खुतबा हाजत भी। और उस खुतबे में अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना, हम अल्लाह की पनाह में आते हैं अपने नफ्स के शर से। तो ये नफ्स इंसान को फसलाने वाला है, और अपने नफ्स के शर से अल्लाह की पनाह मांगनी चाहिए। और सुबह शाम के अज़कार में आप देखिए कि जो हमें दुआ सिखाई गई है, अल्लाहुम्मा आलिमल गैबी व शहादती फातिर अस्समावाती वल अर्ज़
رب كل شيء ومليك أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا وجره إلى مسلم. یہ صبح شام کے اذکار میں یہ دعا شامل ہے, صبح بھی یہ دعا کرنی چاہیے, شام کو بھی دعا کرنی چاہیے. تو اس دعا میں کیا ہے, اعوذ بک من شر نفسی ومن شر الشیطان وشرک, پہلے اپنے نفس کے شر سے پناہ مانگی ہے پھر شیطان کے شر سے پناہ مانگی ہے. تو بعض دفعہ ہم بس سمجھتے ہیں ہمیں شیطان سے دور رہنا ہے, ہمارا نفس سب نفس ہمارا جو ہے, تو اس سے کیسے ہم اپنے آپ کو بچائیں. اور انسان جب فارغ ہوتا ہے اور جب انسان اس کے پاس کرنے کو کام کچھ نہیں ہوتا, تو یہ نفس انسان کو بہت زیادہ پھسلاتا ہے, یہ نفس بھی اور پھر شیطان بھی. تو یعنی انسان کے ساتھ شیطان بھی لگا ہوا ہے اور انسان کے ساتھ فرشتہ بھی ہے. ایک موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, حضرت عائشہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ آپ کہاں چلے گئے تھے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارا شیطان تمہیں پھسلا رہا تھا میرے بارے میں کہ میں کہیں دوسری بیویوں کے پاس گیا ہوں. تو حضرت عائشہ پوچھنے لگی کہ کیا سب کے ساتھ شیطان ہے, تو آپ نے فرمایا ہاں سب کے ساتھ شیطان ہے. کہنے لگی کہ آپ کے ساتھ بھی شیطان ہے, آپ نے فرمایا میرے ساتھ بھی شیطان ہے, لیکن اللہ نے میری مدد کی ہے اس پر کہ وہ مسلمان ہو گئے. تو ہر نفس کے ساتھ شیطان بھی لگا ہوا ہے, یعنی ایک تو شیطان ہے ابلیس اور ایک شیطان کے چیلے چانٹے ہیں, وہ ہر نفس کے ساتھ ایک ایک شیطان لگا ہوا ہے ساتھ. اور صرف شیطان نہیں ہے, فرشتے بھی ہیں, فرشتے شاید ایک سے زیادہ ہیں. یعنی اللہ نے آزمائش رکھی ہے نا, تو یہاں فرشتے بھی ہیں مدد کرنے کے لیے, حفاظت کرنے کے لیے. لہو معقبات من بین یدیہ ومن خلفہ یحفظونہ من امر اللہ, فرشتے ہیں ایک دوسرے کے آگے پیچھے آنے والے, شفٹیں لگی ہوئی ہیں فرشتوں کی. تو فرشتے جو ہیں وہ آتے ہیں اور انسان کے اعمال لکھتے ہیں, وہ انسان کی حفاظت بھی کرتے ہیں آسیب سے, دشمنوں سے, موت سے, جب تک موت نہیں آ جاتی. جب موت آتی ہے تو فرشتے انسان کی روح بھی قبض کر لیتے ہیں. تو اچھے فرشتے بھی, یعنی فرشتے بھی لگے ہوئے ہیں ہمارے ساتھ اور شیطان بھی ہمارے ساتھ لگے ہوئے ہیں. انسان جیسا جیسا اعمال کرتا ہے, جیسا جیسا رویہ رکھتا ہے, ویسے ویسے وہ طاقتیں حاوی ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اگر نیکی کرتا ہے تو نیکی والی چیزیں فرشتے حاوی ہونا شروع ہو جاتے ہیں, شیطان شیاطین کمزور ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اور جب ایک انسان جو ہے وہ برائی کی طرف زیادہ مائل ہوتا ہے تو شیطان حاوی ہونا شروع ہو جاتے ہیں. وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ فَزَيَّنُوا لَهُمْ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ, اللہ فرماتے ہیں ہم نے کافروں کے لیے قرین مقرر کر دیے. اور قرآن کی ایک اور آیت ہے, وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَٰنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ, جو اللہ کے ذکر سے بے رغبتی کرتا ہے تو ہم اس کے لیے ایک شیطان مقرر کر دیتے ہیں. فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ, وہ اس کا ساتھی بن جاتا ہے, وہ اس کو برائی کا حکم دیتا ہے. تو بہرحال یہ ہمارے ساتھ برائی کی طاقتیں بھی موجود ہیں, اچھائی کی طاقتیں بھی ساتھ موجود ہیں, اللہ کی مدد بھی ہمارے ساتھ ہے اور شیطان بھی ساتھ لگا ہوا ہے, ہمارا نفس امارہ بھی ہمارے ساتھ ہے, اور جہنم اور جنت اللہ کی مخلوق ہیں دونوں. اب کسی نے جنت میں جانا ہے, کسی نے جہنم میں جانا ہے. جہنم کو اللہ نے گھیر دیا شہوات کے ساتھ, اب دل کرتا ہے انسان کا شہوات کی طرف دل مائل ہوتا ہے, اور جب انسان ان کی طرف مائل ہوتا ہے تو پھر جہنم, پھر اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. اور جو جنت ہے وہ حفت الجنت بالمکاری, جنت میں جانے کے لیے مشکل مشکل کام کرنے پڑتے ہیں, بس یہ اللہ کی آزمائش ہے. اللہ تعالیٰ نے جب جنت جہنم کو بنایا تو اللہ تعالیٰ نے جبریل کو بھیجا, جاؤ جبریل جاؤ جا کر نظارہ کر کے آؤ جہنم کا. تو جبریل گئے اور جا کر جو ہے وہ جہنم کو دیکھ کے آئے, کہنے لگے اے اللہ اتنی خطرناک آپ کی جہنم, اتنی خطرناک سزا ہے, میں تو کہتا ہوں کہ جو انسان اس کے بارے میں سنے گا ایک بندہ بھی اس کے اندر نہیں جائے گا, ایک بندہ بھی جہنم میں نہیں جائے گا. تو یہ جہنم کس لیے بنائی ہے, اتنی خطرناک جہنم. تو اللہ تعالیٰ نے جہنم کو گھیر دیا شہوات کے ساتھ, پھر کہا جبریل اب جاؤ, یہ ذرا مائک بند کرتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا کہ جہنم کو گھیر دیا شہوات کے ساتھ, کہا جبریل اب جاؤ جا کے چکر لگا کے. اب جب شہوات اس کے ارد گرد دیکھی جبریل نے, کہنے لگے واپس آ کر کہ اے اللہ مجھے تو ڈر ہے کہ ہر بندہ ہی جہنم میں چلا جائے گا, جنت کی طرف بھیجا.
जन्नत है जन्नत की नियतें देखी, ए अल्लाह जो इसके बारे में सुनेगा तो कौन है जो जन्नत के लिए अमल नहीं करेगा, हर बंदा जन्नत ही हो जाएगा। अल्लाह ने दोबारा भेजा, जाओ जन्नत को मकारह के साथ नापसंदीदा कामों के साथ घेर लिया। कहा जिब्रील अब जाओ चक्कर लगा के, अब जिब्रील चक्कर लगा के आए, कहा ए अल्लाह मुझे तो डर है कि ये जन्नत में जाने के लिए इतने मुश्किल काम करने पड़ते हैं, कोई एक बंदा भी जन्नत में ना जा सके। तो जहन्नम इतनी ख़तरनाक है और लेकिन सात शहवात हैं, और जन्नत इतनी नेमतों वाली कि जो बंदा भी सोने तो हर बंदे जन्नत में जाने की कोशिश करे, लेकिन साथ अल्लाह ने घेर दिया नापसंदीदा चीज़ों के साथ, ऐसी चीज़ें जो दिल पर नफ्स पर भारी होती हैं। लेकिन अब ये इंसान के ऊपर है, इंसान नेकी करता है तो फिर नेकियाँ आसान हो जाती हैं, गुनाह करना मुश्किल हो जाता है। जब इंसान बुराई की तरफ माइल होता है तो गुनाह करना आसान हो जाता है, नेकी करना मुश्किल हो जाता है। जैसा इंसान करता है वैसे अल्लाह की तरफ से भी इंसान के साथ मामला होता है। तो ये अल्लाह ने ये एक अजीब दुनिया बसाई है, और अल्लाह का फैसला है और बेहतरीन फैसला है जो भी अल्लाह ने फैसला फरमाया, और हमारी आजमाइश है। और इस आजमाइश के अंदर अब हमने देखना है कि अल्लाह देखना चाहते हैं कि इंसान क्या करता है। अल्लाह को पहले पता है, हमारी आजमाइश से पहले अल्लाह को पता है, अल्लाह ने उसके मुताबिक लिख भी दिया हुआ है, जगह भी तय कर दी हुई है। लेकिन इंसान जो भी करेगा अच्छा या बुरा वो इंसान अपने इख्तियार से करेगा, लिहाजा उसके लिए जन्नत या जहन्नम है। और मैं नहीं बरी करती अपने नफ्स को, इन नफ्स अल्लामारा तुम बिसू, बेशक नफ्स अलबत्ता बहुत हुक्म देने वाला है बुराई का, इल्ला मा रहिम रब्बी, मगर जिस पर मेरा रब रहम करे, इन रब्बी गफूरुर रहीम, बेशक मेरा रब बहुत बख्शने वाला बहुत रहम करने वाला। وقال الملك اتوني به استخلصه لنفسي, और कहा बादशाह ने ले आओ मेरे पास उसे, हज़रत यूसुफ को, अस्तखलिसह लिनफ्सी, मैं उसे ख़ास कर लूँगा अपने आप के लिए। अब जब बादशाह ने पहले हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की ताबीर सुनी, जो उस नौजवान ने हज़रत यूसुफ से जाकर पूछी और जाकर बादशाह को सुनाई, बादशाह ने पहले कहा कि इसको मेरे पास ले आओ, इतना आलिम फाजिल बंदा, इतना बेहतरीन शख्स जो है जेल में पड़ा हुआ है। हज़रत यूसुफ ने बाहर आने से इनकार किया, और जब बाहर आने से इनकार किया और कहा कि पहले जो इल्ज़ाम लगा है वो इल्ज़ाम साफ़ होना चाहिए। अब जब बादशाह ने पूरे मामले की तहकीक की, और पूरे मामले की तहकीक के बाद भी वो मामला भी साफ़ हो गया, हज़रत यूसुफ की बागदामनी वहाँ भी वाज़ेह हो गई पहले दूसरे हर मामले में, तो अब बादशाह के दिल में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का इज़्ज़त और एहतराम और बढ़ गया। पहले तो बादशाह ने कहा कि मेरे पास ले आओ, अब बादशाह कहता है मेरे पास ले आओ, मैं उसको अपने लिए ख़ास कर लूँगा, अपना ख़ास बंदा बना लूँगा, सबसे करीबी बंदा अपना बना लूँगा, अस्तखलिसहु लिनफ्सी। बादशाह बहुत ही ज़्यादा मुतासिर हो गया। तो असल चीज़ वो इंसान की अमानत दयानत, इंसान का किरदार होता है। जब ये किरदार वाज़े हुआ, पहले तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का इल्म और फ़हम और ये चीज़ें सामने आईं, सलाहियतें, और अब उनका किरदार सामने आया, तो बादशाह फिर बहुत ही मुतासिर हुआ। बादशाह ने कहा कि जाओ उसे मेरे पास ले आओ, मैं उसे अपने लिए ख़ास कर लूँगा, मेरा ख़ास मुकर्रब बंदा होगा, उससे करीबी बंदा और कोई नहीं होगा। हज़रत यूसुफ़ को ले आए, हज़रत यूसुफ़ की भी बरात वाज़े हो गई, हज़रत यूसुफ़ भी बाहर आ गए। फलम्मा कल्लमहु, बस जब कलाम किया उनसे यानी बादशाह ने, قال إنك اليوم لدينا مكين أمين, अब कलाम करने से बादशाह के सामने हज़रत यूसुफ़ की सलाहियतें मज़ीद खुली। एक होता है किसी के बारे में सिर्फ सुनना, उसके किरदार की गवाही भी मिल गई, वो भी उसकी अदम मौजूदगी में मिली। अब जब बादशाह के सामने आए, और बादशाह के सामने आकर अब बादशाह से बातचीत शुरू हुई, बातचीत के अंदर तो फिर इंसान की मज़ीद सलाहियतें खुलती हैं। इंसान की अच्छाई या बुराई बातचीत से पता लगती है। देखिए जी, इंसान के अंदर दो ही चीज़ें सबसे ज़्यादा काम की होती है, एक इंसान का दिल और इंसान की ज़बान। दिल अगर अच्छा है तो इंसान अच्छा है, दिल अच्छा नहीं है तो इंसान अच्छा नहीं है, और ज़बान ज़ाहरी तौर पर, और बाद हादी से पता लगता है, ज़बान अच्छी है तो इंसान अच्छा है, ज़बान अच्छी नहीं है तो इंसान अच्छा नहीं है। एक शायर तो यहाँ तक कहता है, لسان الفتى نصف ونصف فؤاده فلم يبق بعده الا صورة اللحم والدم, کہ کسی نوجوان کی زبان
आधी चीज़ इंसान की ज़बान है और आधी चीज़ इंसान का दिल है। लिसानुल फ़तह निसफ़ुन व निसफ़ुन फुआदुहू, इंसान की ज़बान ये आधा इंसान है और आधा इंसान इंसान का दिल है। दो ही अज़ा बड़े मेन अज़ा हैं, ज़बान 50% ये और 50% दिल। फ़लम यबक़ा बादु इल्ला सूरतुल लहमी वद्दमी, इन दो के बाद बस गोश्त पूछता है और कुछ भी नहीं। तो इंसान जब किसी से बातचीत करता है, बातचीत नहीं करता तो वाज़े नहीं होता ये इंसान अच्छा है या बुरा, जब बातचीत करता है तो फिर इंसान की अच्छाई या बुराई वाज़े होकर दूसरों के सामने आ जाती है। तो बहरहाल सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम फिर जब बातचीत की बादशाह ने तो मज़ीद मुतासर होकर कहने लगा कि बेशक आप अल्यूम आज के दिन लदीना हमारे पास मकीन उन बहुत मकाम वाले हैं, अमीन उन अमानतदार हैं। तो बादशाह ने उनकी बड़ी तारीफ की, बड़ा उनका यानी मकाम तारीफ़ की और बड़ा मकाम उनका बयान किया। قال جعلني, हज़रत यूसुफ़ ने कहा कर दे मुझे अला ख़ज़ाइन अर्ज़, ज़मीन के ख़जानों पर। इन्नी हफ़ीज़ुन अलीम, बेशक मैं हिफाजत करने वाला हूँ जानने वाला हूँ। हज़रत यूसुफ़ ने देखा कि बादशाह बड़ा मुतासिर है और मेहरबान हुआ है, तो हज़रत यूसुफ़ ने कहा कि फिर आप मुझे वज़ीर ख़ज़ाना बना दें, वही ओहदा जो अज़ीज़ मिस्र का था। वो कहने लगे कि मुझे आप वज़ीर ख़ज़ाना बना दें। असल में सारी बात तो ख्वाब की ताबीर से शुरू हुई, तो हज़रत यूसुफ़ ने ख्वाब की ताबीर पर उस बारे में भी बात हुई, 7 साल कह साल वाफर होंगे, फिर 7 साल कह साली के होंगे। हज़रत यूसुफ़ ने कहा ये सारा निज़ाम मुझे दे दें, मैं बेहतरीन इंतज़ाम करूँगा। अब यहाँ सवाल पैदा होता है कि ये ओहदा मांगा है सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने, और ओहदा भी एक ऐसी हुकूमत में मांगा है कि मुसलमान नहीं है। हालांकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ओहदा मांगने से मना फरमाया है, जिसमें मुबारका में है कि आपसे हज़रत अबू मूसा अशअरी ने या उनके कबीले के लोगों ने आपसे ओहदा मांगा, तो आपने फरमाया कि जो ओहदा मांगता है उसे उसके हवाले कर दिया जाता है, अल्लाह की तरफ से मदद नहीं होती। जो ओहदा नहीं मांगता और बिन मांगे किसी को ओहदा मिलता है तो फिर अल्लाह की तरफ से मदद भी होती है, वाज़े मशहूर हदीस है। तो अब यहाँ सवाल पैदा हुआ कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने ओहदा मांगा है, तो उलमा कहते हैं कि असल में अगर एक ओहदे के अहल बहुत सारे लोग हों तो फिर ओहदा नहीं मांगना चाहिए। हाँ, अगर एक इंसान एक ओहदे का अहल है और बाकी लोग अहल नहीं हैं तो फिर इंसान को वहाँ ओहदा मांगना चाहिए ताकि वो इंसान वहाँ अच्छा काम कर सके। अगर वो नहीं आएगा तो दूसरे लोग बुरे आ जाएंगे और बुरे लोग आकर फिर वो गलत काम करेंगे, तो फिर वहाँ इंसान ओहदा मांग सकता है। जिस तरह यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने ओहदा मांगा, अगर यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने इस ओहदे के ज़रिए एक तो वहाँ इंतज़ाम किया जो इंतज़ाम करना था इंसाफ के साथ, और किसी के साथ ज़्यादती नहीं, किसी के साथ दो नंबरी नहीं, और फिर उन्होंने वाज़ो तबलीग भी करनी थी, जैसे जेल के साथियों को वाज़ो तबलीग की, ओहदे के साथ ये चीज़ें मज़ीद आसान हो जाती हैं। तो ओहदा मांगा जा सकता है, बिल्कुल मांगा जा सकता है, अगर इंसान उस ओहदे से दीन की कोई दीन का गलबा कर सके और कोई फ़ायदा मंद काम कर सके। तो सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे आप ख़जानों पर कर दें, और उसकी तौजीह क्या बयान की, एक तो बादशाह के सामने सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का बेहतरीन मकाम और मर्तबा सामने आ भी चुका था, एक तो ख्वाब की ताबीर से, दूसरा उनके किरदार की पाकी वाजे हुई, तीसरा बातचीत करके बादशाह मज़ीद मुतासिर हुआ। और हज़रत यूसुफ़ कहते हैं कि मुझे वज़ीर ख़ज़ाना बना दें, इन्नी हफ़ीज़ुन अलीम, मैं हफीज़ भी हूँ हिफाजत करने वाला, यानी मैं चीज़ों की हिफाज़त करूंगा, चीज़ों को ज़ाया नहीं करूंगा। चीज़ों की हिफाज़त करना, अमीन होना, ये बहुत बड़ा मकाम, बहुत यानी असल जो काम की चीज़ें हैं वो ये सलाहियतें हैं, यानी रुपए पैसा माल व दौलत इख्तदार खूबसूरती, ये तो यानी असल कमाल नहीं है। असल कमाल इंसान की अमानत, इंसान की दयानत, ये चीज़ें हैं। तो मैं हफीज़ हूँ, मैं हिफाजत करने वाला हूँ, मैं चीज़ों को ज़ाया नहीं करूँगा, और मैं
हफीज़ हूँ और आलिम जानने वाला हूँ, मुझे मालूम है कि कैसे सही तरीके से तकसीम करनी है और कैसे वो जो ज़्यादा गल्ला होगा पहले 7 साल में तो अगले 7 सालों में कैद साली होगी, तो कैसे इस काम को करना है, मुझे इस काम का इल्म भी है अच्छे तरीके से। तो इससे पता लगता है कि किसी भी ओहदे की 2 मेन शराइत होती है, एक शर्त अमानतदार होना और एक जो काम है उस काम का माहिर होना, जो काम है उस काम का माहिर होना, 2 शर्तें। यानी अगर एक इंसान उस्ताद बनने के लिए अप्लाई करना चाहता है तो दो उसके अंदर शराइत होनी चाहिए, एक वो अच्छा आलिम हो जो चीज़ पढ़ाना चाहता है वो उसको उसका, और दूसरा अमानतदार। अगर कोई ऐसी जॉब है जो किसी महारत की है तो एक इंसान को वो महारत आनी चाहिए और नंबर 2 उसे अमानतदार होना चाहिए। आप देखिए कि यही वो सिफात हैं कि सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम मदियन गए और वहाँ 2 लड़कियों को उन्होंने पानी पिलाया और फिर वो उनका बाप बूढ़ा था और नेक आदमी था, मतलब शुएब थे वल्लाहु आलम, तो शुएब ने कहा कि जाओ उन्हें मेरे पास लेकर आओ, तो वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को ले आई एक लड़की जाकर, और हजरत मूसा से बातचीत हुई जब, तो वो लड़की कहने लगी अपने बाप से और कि आप इन्हें अपने पास अजीर रख लें, काम पे रख लें, इनमें 2 ऐसी सलाहियतें हैं कि जो अजीर के लिए बहुत अहम हैं जिसको काम पे रखा जाए, और वहाँ यही 2 सलाहियतें बयान हुई हैं। قالت احداهما يا ابت استاجره ان خير من استاجرت القوي الامين, وہاں دو جو صلاحیتیں بیان ہوئی ہیں, ایک قوت اور ایک امانت, یعنی اجیر جو کام کرنا تھا پانی وغیرہ پلانا گایوں کو, اور اس کے لیے قوت کی ضرورت تھی, طاقت کی ضرورت تھی, لوگوں کے ساتھ دھکم پیل کر کے پانی پلانا, تو قوت کی ضرورت تھی, تو یہ یعنی اپنے کام کے ماہر ہیں اور امین امانتدار ہے۔ ان کو اندازہ ہو گیا حضرت موسیٰ کے ساتھ معاملہ کرنے سے, ایک تو جب انہوں نے دیکھا کہ کس طرح حضرت موسیٰ نے طاقت کے ساتھ پانی پلایا ہے اور انتظار نہیں کرنا پڑا, پہلے وہ عورتیں انتظار کرتی تھیں اور سب کے بعد پانی پلاتی تھیں, تو حضرت موسیٰ نے طاقت کے ساتھ پانی پلایا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امانت کا, دیانت کا اور حیا کا پتہ لگا, کہ جب حضرت موسیٰ کو لے کر گھر آئی وہ لڑکی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی حیا کا بھی پتہ لگا, بہرحال وہ الگ تفصیل ہے۔ تو وہاں بھی یہی 2 صفات بیان ہوئی, اور جب وہ عفریت نے کہا تھا حضرت سلیمان علیہ السلام سے کہ میں ملکہ بلقیس کا تخت لاؤں گا, اس نے بھی یہی 2 صفات بیان کی تھیں اپنی, قال عفریت من الجن انا آتیک بہ قبل ان تقوم من مقامک وانی علیہ لقوی امین, اس نے بھی اپنی یہی صفات بیان کی تھی۔ یہ قرآن کریم میں یہ صفات کئی جگہ بیان ہوئی ہیں۔ عفریت نے کہا کہ میں ملکہ بلقیس کا تخت لاؤں گا, مجھے بھیج دیں, آپ کے اٹھنے سے پہلے میں تخت لے آؤں گا, انی علیہ لقوی امین, میں اس پر طاقت بھی رکھتا ہوں اور امانت دار بھی, میں طاقت رکھتا ہوں یہ کام کرنے کی, یعنی ایک شرط ہے مہارت ہونا اس کام کی, میں وہ تخت اٹھا سکتا ہوں, میرے پاس طاقت بہت ہے اور جلدی لا سکتا ہوں, اور نمبر 2 امانت دار ہوں, اس کے اندر ایک بھی کوئی موتی کوئی ایک بھی اس کی چیز آگے پیچھے نہیں کروں گا, امانت بہت ضروری ہے, وہ چھوٹے سے چھوٹا کام ہے یا بڑے سے بڑا کام ہے, امانت بہت ضروری ہے, اگر ایک بندہ امانت دار ہی نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے۔ تو مہارت کے ساتھ امانت, یہ 2 چیزیں۔ تو انی حفیظ, حفیظ سے مراد یہاں امانت, اور علیم سے مراد مہارت, جو کام کرنا ہے اس کام کی مہارت۔ وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ, اسی طرح ہم نے جگہ دی یوسف علیہ السلام کو زمین میں, اب حضرت یوسف علیہ السلام کو اب مقام مل رہا, مرتبہ مل رہا, يَتَبَوَّأُ مِنْهَا حَيْثُ يَشَاءُ, وہ جہاں جانا چاہتے تھے اس زمین میں وہاں جاتے, وہاں ٹھکانہ پکڑتے تھے اس زمین سے جہاں وہ چاہتے تھے, اب یعنی سارے اختیارات حضرت یوسف کو مل گئے, بادشاہ نے اپنا مقرب خاص بنا لیا, عزیز مصر بنا لیا, وزیر خزانہ بنا لیا, بلکہ بادشاہ بوڑھا زیادہ تھا, کہا جاتا ہے کہ بادشاہ کے اختیارات میں تو یوسف کو مل گئے, جو چاہتے تھے وہ کرتے تھے۔ تو اللہ فرماتے ہیں نصیب برحمتنا من نشاء, ہم پہنچاتے ہیں اپنی رحمت جس کو ہم چاہیں, ولا نضيع اجر المحسنین, اور نہیں ہم ضائع کرتے نیکی کرنے والوں کا اجر۔ اب حضرت یوسف علیہ السلام نے نیکی کی تھی تو ان کو یہ اس کا اجر ملا,
कि वो बादशाह वाला मकाम उनको मिल गया। ये तो दुनिया का अजर है, वाला अजरुल आखिरत खैरुन, और अलबत्ता आखिरत का अजर वो ज़्यादा बेहतर है। लिल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून, उन लोगों के लिए जो ईमान लाए और जो अल्लाह से डरते हैं। तो यहाँ अल्लाह ताला ने अब आखिरत के अजर की बात की तो उसको आम कर दिया है। ये नहीं फरमाया कि हज़रत यूसुफ़ को आखिरत का अजर भी मिलेगा। हज़रत यूसुफ़ तो ईमान वालों के इमाम हैं, मुत्तकी लोगों के इमाम हैं, उन्हें तो अजर मिलेगा ही मिलेगा। अल्लाह ने उमूमी बात की है कि ये सिर्फ हज़रत यूसुफ़ के साथ ख़ास नहीं है, दुनिया का अजर भी और आखिरत का अजर भी। हज़रत यूसुफ़ को तो दुनिया का बेहतरीन अल्लाह ने अजर दिया और आखिरत का अजर भी ईमान वालों के लिए, मुत्तकी लोगों के लिए। और ये बात आम है, दुनिया में भी जो नेकी करेगा उसको दुनिया में बदला मिलेगा और आखिरत का अजर तो वो दुनिया के अजर से बहुत ज़्यादा होगा। और ये हर ईमान वाले के लिए और हर तक़वे वाले के लिए। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।